Welcome dear students, this lecture is based on phylum Chordata. That is very important phylum here, having all higher animals actually. Let's have a look at the general features of phylum Chordata. These animals are characterized by presence of notochord. So what is notochord? Notochord may be bony or cartilaginous, hard, stiff, rod-like structure which is supporting in function and separate nerves from rest of the body. So that is great structure, notochord, which isolate nervous system or nerves from rest of the body and also act as attachment for muscles right here. So this notochord is actually the characteristic feature of Chordata. All the chordates show notochord. That's great feature, which is dorsal in position. It is dorsal in actually its appearance, very important. Similarly, presence of dorsal hollow nerve cord. Notochord, then dorsal hollow nerve cord. That is another feature of phylum Chordata. Similarly, they show presence of pharyngeal gill slits. Pharyngeal gill slits for respiration or lungs for respiration. So they can respire by their lungs or by gills in water. Then they show position ventral of their circulatory system, that is heart. So their heart is ventral in position. Heart is ventral in position. There is another characteristic feature of this animal, Chordata. Okay, so chordates are higher animals actually. They show notochord, dorsal, rod like, stiff, very important, separating, isolating, supporting structure. Okay, called notochord. And then nerve cord, which is soft, delicate, made up of neurons, of course, and having dorsal position. That is very important. And either they show gills or lungs. Gills in water, lungs on land surface, going to help in respiration, and specifically ventral position of heart. They may show postanal tail in most of the members, some may not. Okay, some are exceptional features are there. Okay, but these are the four striking features of phylum Chordata. So this phylum Chordata is further characterized, or we can say classified actually, with the help of their important features. So let us classify phylum Chordata into three subphyla. So this phylum is actually divided into three subphyla. So which are those three subphyla? Let's have a look at their classification. Phylum Chordata is classified into subphylum Urochordata, subphylum Urochordata. Similarly, subphylum Cephalochordata and subphylum Vertebrata. Very important, Vertebrata. Okay, so these two, Urochordata and Cephalochordata, these two are called invertebrate chordates, as they do not bear vertebral column actually. And those who bear vertebral column is nothing but vertebrate. Okay, so we are vertebrate, we are pure vertebrate animals, but these two are invertebrate animals and called Protochordata. So these two are collectively called Protochordata or invertebrate chordates, as they do not bear vertebral column. Okay, instead they show notochord. At least for some stage of life there should be notochord to be a chordate. That is the ultimate condition of animals. Okay, so here phylum Chordata is classified into subphylum Urochordata, Cephalochordata and Vertebrata. Okay, so let us discuss one by one.
सबसे पहले हम पढ़ेंगे यूरोकॉडाटा, ठीक है? तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं यूरोकॉडाटा, उसके बाद सेफेलोकॉडाटा, देन वर्टिब्राटा, ओके? उसको हम फिर से क्लासिफाई करेंगे आगे, बट इनिशियली इनवर्टिब्रेट कॉर्डेट ऑल्सो कॉल्ड प्रोटोकॉर्डेट्स, तो उसमें दो कैटेगरीज हैं हमारे पास, यूरोकॉर्डेट्स एंड सेफेलोकॉर्डेट्स। तो सबसे पहले देखते हैं सब फाइलम यूरोकॉर्डेट। तो ये जो एनिमल्स आप देख रहे हो ये प्रिमिटिव टाइप के कॉर्डेट्स हैं, सबसे सिंपलेस्ट कॉर्डेट्स हैं, राइट? और ये होते हैं एक्सक्लूसिवली मरीन एनिमल्स। और इसमें आपको काफी इंपॉर्टेंट मेंबर्स मिलेंगे, जैसे कि हार्मेनिया, ओके, सेल्पा, डॉलियोलम, राइट, एसिडिया, इस तरह के मेंबर्स से कैरेक्टराइज होता है, राइट? सो दीज एनिमल्स आर फाउंड ओनली इन मरीन वाटर एंड इंपॉर्टेंट मेंबर्स इंक्लूड ऑल दीज थिंग्स, हार्मेनिया, सेल्पा, डॉलियोलम, एसिडिया, एंड दे शो प्रेजेंस ऑफ कवरिंग ऑन देयर बॉडी। देयर बॉडी इज टोटली कवर्ड बाय पेस्ट, ओके, और ऑल्सो कॉल्ड ट्यूनिक मेड अप ऑफ ट्यूनिसिन। तो वहां पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केमिकल से बना हुआ एक प्रोटेक्टिव कोट है इनके बॉडी पे, उसको आपने कहना है टेस्ट और ट्यूनिक, एंड दैट केमिकल इज ट्यूनिसिन, एंड दैट्स हाउ दीज एनिमल्स आर कॉल्ड ट्यूनिकेट्स, एंड इट इज सेड टू बी ट्यूनिकेटा, ठीक है? एनिमल्स आर सेड टू बी ट्यूनिकेट एनिमल्स एज दे शो प्रेजेंस ऑफ ट्यूनिक ओवर देयर बॉडी, राइट? दैट इज द स्ट्राइकिंग फीचर ऑफ दीज एनिमल्स। दीज एनिमल्स ऑफ कोर्स रिस्पायर by their gills, gill slits are there, right? But what about their notochord? Respiration occurs by gills. Notochord is present in larval stages, earlier stages, in their tail. So their notochord lies specifically in their tail, and they show indirect development, means they have larval stages, and then they show metamorphosis, and during metamorphosis tail get lost. Tail is lost, degenerated during metamorphosis, and along with tail, their notochord too get degenerated. Okay, तो इनका notochord सिर्फ initial stage में होता है, embryonic stage में नहीं कह सकते आप, आपको कहना चाहिए earlier developmental stages, right? Larval stages. तो जब उनके larvae में tail होता है तो उस tail में उनका notochord होता है, लेकिन आगे जब मेटामॉर्फोसिस होगा, डेवलपमेंटल स्टेजेस होंगे, तब धीरे धीरे टेल डिसअपीयर होती है, जस्ट एज फाउंड इन फ्रॉग्स, ओके? तो उसी तरह इनका टेल जब डिसअपीयर होगा तो साथ में नोटोकॉर्ड भी चला जाएगा, बट एटलीस्ट अर्लियर स्टेजेस में नोटोकॉर्ड होता है, इसलिए ये ऑफकोर्स कॉर्डेड एनिमल्स है, बट ये हमेशा नहीं रहता लाइफ टाइम, इसलिए इसको आप यूरोकॉर्डेट्स कह सकते हो, एज दे शो प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड ओनली इन दैट टेल, राइट? इन एनिमल्स में आप देख सकते हो डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, राइट? इनके बॉडी में कोई डिस्टिंक्ट हेड नहीं होता है, लेकिन इनका एक सॉफ्ट ऑर्गेनाइजेशन है, सॉफ्ट बॉडी है, दैट्स हाउ दे नीड कवर ऑफ ट्यूनिसिन, जिसको आप कह सकते हो ट्यूनिसिन या फिर कोट। बाकी चीजें कॉर्डेट की काफी अच्छी तरह इसमें आप देख सकते हो, जैसे कि फैरिंजियल गिल स्लिट्स है, ओके, इनके पास डॉर्सल नर्व कॉर्ड होता है, जैसा कि कॉर्डेट में होना चाहिए, ओके? इनके पास टेल भी होती है जो डिजेनरेट हो जाती है आगे, लेकिन इनके पास पोस्ट एनल टेल है, इनके पास वेंट्रल हार्ट होता है, और हार्ट ये सिंप्लीफाइड होता है, ठीक है?
ventral, heart, and dorsal, hollow, tubular, nerve cord. ठीक है, dorsal, hollow, tubular, nerve cord. Not a god tell me ये, but इनके पास nerve cord है, इनके पास ventral heart है, blood red है जैसा. So it means that they are of course chordates, but they are primitive, they are protochordates. They bear special tunicin coating called test or tunic, and that's how called tunicata. तो ये काफी important है, urochordates. तो इसके आपने सिर्फ general features याद रखने हैं for understanding, right? तो इसमें का एक दूसरी category उसको समझ लेते हैं. That is called cephalochordata. तो ये सब phylum दूसरा हमारे पास है, सब phylum cephalochordata. तो अब ये क्या होता है cephalochordata, इसको समझ लेते हैं. cephalochordata, ओके, ये भी invertebrate chordates है क्योंकि इनके पास vertebral column भी बना नहीं है. देयर notochord रिमेन notochord, बट दैट इज persist अप टू देयर डेथ और कंप्लीट लाइफ. ठीक है, तो इनके एनिमल्स को समझ लेते हैं. दीज आर ऑल्सो मरीन एनिमल्स. दीज एनिमल्स आर मरीन एनिमल्स, इसका मतलब वो आपको सी वॉटर में मिलेंगे. ठीक है, एंड दे आर फिश लाइक एनिमल्स. ये होते हैं फिश लाइक एनिमल्स, ऑफकोर्स ये फिश लाइक एनिमल्स है, लेकिन इनमें सारे कैरेक्टर्स फिश जैसे नहीं है. ओके, और आपको देखना है इनके जनरल फीचर्स में बॉडी फीचर्स कैसा है. फिश लाइक बॉडी तो है लेकिन ये बहुत ही छोटे होते हैं. ओके, रेयरली एक्सीड देन 5 सेंटीमीटर. दे रेयरली एक्सीड देन 5 सेंटीमीटर. ओके, इतने छोटे हैं और पार्शली बरीड इनटू द मड एट द बॉटम ऑफ सी. सी के नीचे जो मड रहता है उसमें ये बरीड होते हैं पार्टली, और आप देख सकते हो कि ये अपना जो लाइफ लीड करते हैं. ठीक, इसमें पैरासिटिज्म है, ये पैरासिटिक एक्टोपैरासिटिक रोल प्ले करते हैं, ऐसा आप समझ लो, राइट. सो इन एनिमल्स में जिसका की बेस्ट एग्जाम्पल एम्फियोक्सिस है, राइट, एम्फियोक्सिस. इनका जो नोटोकॉर्ड रहता है, नोटोकॉर्ड इज प्रेजेंट डॉर्सली, ये डॉर्सल साइड में रहता है थ्रू आउट द बॉडी, पूरी तरह पीछे की तरफ है और पूरे बॉडी में रहता है, एंड परसिस्ट थ्रू आउट लाइफ, ये कंप्लीट लाइफ तक रहता है, कभी डिजेनरेट नहीं होगा. ठीक है, इनका नोटोकॉर्ड रॉड लाइक स्ट्रक्चर जो होता है, स्टिफ प्रोटेक्टिव सपोर्टिव, वो डॉर्सल साइड में है और टॉप टू बॉटम है. ठीक है, पूरा उसने बॉडी को कवर किया हुआ है और वो हमेशा रहता है. ओके, नेवर डिजेनरेट, दैट्स ग्रेट. अगेन, प्रेजेंस ऑफ डॉर्सल ट्यूबुलर हॉलो नर्व कॉर्ड, इसमें आप देख सकते हो नर्व कॉर्ड भी रहता है डॉर्सल जैसा कि होना चाहिए. ओके, और नोटोकॉर्ड भी रहता है जैसा कि होना चाहिए, राइट. तो अभी ये किस तरह अपना रेस्पिरेशन करते हैं. सो दे रेस्पायर बाय गिल स्लिट्स. रेस्पिरेशन अकर्स बाय देयर गिल्स. रेस्पिरेशन कैसे होगा, रेस्पिरेशन गिल्स से होगा, और गिल्स कहां होते हैं, गिल्स फैरिंक्स रीजन में होते हैं, राइट. रेस्पिरेशन अकर्स बाय गिल्स प्रेजेंट इन फैरिंक्स रीजन. तो उनके पास फैरिंजियल गिल स्लिट्स होते हैं, फैरिंक्स को आप नेक कह लो. ठीक है ना, इतना समझ लो कि इन एनिमल्स में गिल्स भी है, नोटोकॉर्ड भी है, नर्व कॉर्ड भी है. जो कैरेक्टर्स मेन होते हैं कॉर्डेट के, सारे इसमें फीचर्स आपको दिख रहे हैं. सिंपली इसमें बस वर्टिकल कॉलम नहीं बना है. ओके, नोटोकॉर्ड रिमेन नोटोकॉर्ड बट परसिस्ट थ्रू आउट द लाइफ. और इनका हार्ट जो रहता है वो रहता है वेंट्रल इन पोजिशन. हार्ट वेंट्रल इन पोजिशन. तो आप देखिए काफी सिंप्लीफाइड एनिमल है. ओके, और इसका बेस्ट एग्जाम्पल अगर लिखना है तो आप लिख सकते हो एम्फियोक्सिस, राइट. एम्फियोक्सिस ये इसका बेस्ट एग्जाम्पल माना गया है, तो आप ऐसा लिख सकते हो. ठीक, एम्फियोक्सिस ये मरीन एनिमल्स है, ये एट द बॉटम मड में पार्टली बरीड होते हैं, रेयरली एक्सिड होते हैं 5 सेंटीमीटर, एंड दे शो प्रेजेंस ऑफ गिल स्लिट्स इन फैरिंक्स रीजन. दे शो वेंट्रल हार्ट, दे शो डॉर्सल टिब्यूलर हॉलो नर्व कॉर्ड. ओके, एंड नोटोकॉर्ड स्पेशली प्रेजेंट थ्रू आउट द डॉर्सल साइड टॉप टू बॉटम. ठीक है, ये हमेशा आप देख सकते हो परसिस्ट रहेगा टिल देयर लाइफ, जब तक लाइफ रहेगी तब तक इनका नोटोकॉर्ड एज इट इज रहेगा. ओके, तो ये एनिमल्स को आप कह सकते हो लैंड स्लीट. कॉमनली दीज एनिमल्स आर कॉल्ड लैंड स्लीट एनिमल्स. ओके,
तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। लैंजुलेट्स कहा जाता है इनको, या लैंसलेट कह सकते हो आप। तो ये भी एनिमल क्या है, ये किस कैटेगरी के एनिमल है, ये एनिमल्स प्रोटोकॉर्डेट्स है। ओके, प्रोटोकॉर्डेट्स बिकॉज दीज एनिमल्स डू नॉट शो वर्टिब्रल कॉलम लाइक ऑल हायर एनिमल्स। ठीक है, इनमें वर्टिब्रल कॉलम बना नहीं है, देयर नोटोकॉर्ड इज स्टिल नोटोकॉर्ड बट दे आर प्रिमिटिव इनिशियल और अर्लियर कॉर्डेट्स, ऐसा आप कह सकते हो। और इसके बाद जो टर्न आती है वो है सब फाइलम वर्टिब्राटा। ओके, सो लेट मी इंट्रोड्यूस वर्टिब्राटा इन ब्रीफ, आप उसको समझ लो कि क्या होता है वर्टिब्राटा, सब फाइलम वर्टिब्राटा। तो इसको आप कहते हो वर्टिब्रेट्स कॉमनली, ठीक है ना। दीज आर कॉल्ड वर्टिब्रेट्स एज देयर नोटोकॉर्ड इज ट्रांसफॉर्म्ड। इनका जो नोटोकॉर्ड रहता है, ठीक है, ये नोटोकॉर्ड ट्रांसफॉर्म हो गया है टू वर्टिब्रल कॉलम। सो वी नो वेरी वेल वी हैव वर्टिब्रल कॉलम व्हिच प्रोटेक्ट आवर स्पाइनल कॉर्ड। ठीक है, हमारे स्पाइनल कॉर्ड को ये प्रोटेक्ट करता है और बहुत ही टिपिकली इंपॉर्टेंट है एज इट यूज सपोर्ट द बॉडी। ग्रेट, सो नोटोकॉर्ड इज कन्वर्टेड टू वर्टिब्रल कॉलम एंड दैट्स हाउ द नेम वर्टिब्राचा। ठीक है, वर्टिब्रेट्स बहुत ही खास एनिमल है। ओके, और इनको हमने क्लासिफाई कर दिया है इनटू टू डिविजन्स, इसके हमने डिविजन्स बना दिए हैं। ठीक है, ये सब फाइलम वर्टिब्रेट, इसको दो डिविजन्स में आप ऐसे क्लासिफाई कर सकते हो। दैट इज डिविजन, कौन से डिविजन इसके, तो देखिए डिविजन यहाँ पे है नेथोस्टोमेटा और अग्नेथोस्टोमेटा। ठीक है, तो ऐसे दोनों आप लिख सकते हो, पहले नेथोस्टोमेटा लिख लेते हैं, नेथोस्टोमेटा या स्टोमा, और उसके बाद नेथोस्टोमेटा, नेथोस्टोमेटा। ओके, सो दैट इज द क्लासिफिकेशन ऑफ सब फाइलम वर्टिब्राटा। देखिए नेथोस्टोमेटा का मतलब है विदाउट जॉस, दीज एनिमल्स डू नॉट बियर जॉस, एंड नेथोस्टोमेटा दे बियर जॉस। तो इनके पास जॉस होते हैं, जॉ बियरिंग, जॉलेस। ठीक है, जॉलेस, जॉ बियरिंग, यही तो क्लासिफिकेशन है। ऑडेट्स में, वर्टिब्रेट्स में दो डिवीजन हमने बना लिए हैं, एक है ऐसे जिनके पास जॉ नहीं है, एग्नाथोस्टोमेटा, और ये है नेथोस्टोमेटा विथ जॉ विदाउट जॉ, दैट इज द क्लासिफिकेशन। और आप देखिए कि एग्नाथोस्टोमेटा में जो सर्वाइव्ड क्लास है, बस एक सिंगल क्लास हमारे पास है और वो है क्लास साइक्लोस्टोमेटा। ठीक है, क्लास साइक्लोस्टोमेटा, ये सिंगल सर्वाइव क्लास हमारे पास है साइक्लोस्टोमेटा। और यहाँ पे आप देख सकते हो नेथोस्टोमेटा विद जॉज, ये टू कैटेगरीज के एनिमल्स आज हमारे पास है, जिसको आप सुपर क्लास कह सकते हो, उसमें इसको डिवाइड करना है। दैट इज यू नो वेरी वेल, नंबर वन इसमें आता है सुपर क्लास पाइसिस। ठीक है, और दूसरा आता है इसमें सुपर क्लास टेट्रापोडा, टेट्रापोडा। ठीक है, सुपर क्लास टेट्रापोडा, सुपर क्लास पाइसेस, फिर से हमने उसको आगे क्लासिफाई करना है। दैट इज सुपर क्लास पाइसेस इज डिस्टिंग्विश्ड इनटू टू डिफरेंट क्लासेस। ओके, कॉन्ड्रीथाइज एंड ऑस्टीथाइज, कार्टिलेजिनस फिशेस एंड बोनी फिशेस ऑफ कोर्स, एंड टेट्रापोडा इनटू डिफरेंट क्लासेस लाइक एम्फीबिया, ओके, रेप्टिलिया, एव्स एंड मैमलिया। ठीक है, उसके फोर डिफरेंट क्लासेस हम पढ़ेंगे, समझेंगे। और यहाँ पे एक ही सर्वाइव मेंबर का क्लास है साइक्लोस्टोमेटा, राइट। सो हियर बेसिकली हमने देखा इंट्रोडक्शन टू कॉर्डेट, और कॉर्डेट में हमने पढ़ा यूरोकॉर्डेट, सेफेलोकॉर्डेट एंड इंट्रोडक्शन ऑफ वर्टिब्रेट्स। ओके, तो ये वर्टिब्रेट्स जो होते हैं सबसे सुपर एनिमल है, क्योंकि इनमें बहुत सारे सिस्टम्स ये ऑर्गेनाइज्ड है, मॉडिफाइड है। ओके, कंपेयर टू अर्लियर एनिमल्स एंड स्पेशली दे हैव वर्टिब्रल कॉलम, वर्टिब्रल कॉलम जिसमें होता है उसी का नाम वर्टिब्रेट होता है। ओके, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे साइक्लोस्टोमेटा, ओके, और अदर क्लासेस जो टेट्रापोड्स की होंगी ऑफकोर्स। ठीक, तो आप देखिए ये जो कॉर्डाटा है इसको वर्टिब्रेट में ये सबसे ज्यादा हायर एनिमल्स की कैटेगरी रखी गई है, और फिर से इसमें दो डिविजन अग्नेथोस्टोमेटा एंड नेथोस्टोमेटा। इसमें एक ही क्लास है दैट इज साइक्लोस्टोमेटा, बट यहाँ दो सुपर क्लासेस है पाइसेस और टेट्रापोडा। पाइसेस में सारे फिशेस हम पढ़ेंगे विद फिन्स, और यहाँ पे हम पढ़ेंगे विद फोर अपेंडेजेस टेट्रापोडा। ठीक है, तो इसको कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।